दोस्तों अगर आपकी फ़ोन की स्पीकर की आवाज़ बिल्कुल कम हो गई है, बिल्कुल स्लो बज रहा है, ठीक है, कोई कॉल करता है तभी भी रिंगटोन स्लो बज रहा है, या कोई गाना प्ले करते हैं या यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं तो आपकी स्पीकर की आवाज़ जो है बिल्कुल स्लो आ रही है। यहाँ पे आपके स्पीकर में अगर धूल मिट्टी जम गया है या कोई डस्ट धूल मिट्टी यहाँ पे जम गया है तो इसे कैसे निकालते हैं और इसे कैसे साफ करते हैं, बिल्कुल आसान तरीका है। तो आज की इस वीडियो में 2 ट्रिक बताएंगे। अगर 2 ट्रिक को आप फॉलो करते हैं तो आपकी स्पीकर की आवाज़ काफ़ी तेज़ हो जाएगी, पहले से बेहतर हो जाएगा। तो बने रहे वीडियो के अंत तक, बिना स्किप किए वीडियो को पूरा वॉच करें तभी आपको समझ में आएगा। अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास फास्ट पहुंचे। ठीक है, तो सबसे पहले इस सेटिंग को करने के लिए सबसे पहले जो पहला सेटिंग है, इस सेटिंग को करने के लिए हम फोन की सेटिंग ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा आपके सामने, बहुत सारे यहाँ पे सेटिंग आ जाएगी आपकी फोन की। ठीक है, तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन, सिंपली इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे चेक कर लेंगे, यहाँ पे आवाज़ तो कम नहीं है तो यहाँ पे सबको जो है यहाँ पे फुल पे कर देंगे। जो भी है जैसे मीडिया वैल्यू में इसको पूरा कर देंगे, फुल पे कर देंगे। कॉल वैल्यू में इसको भी जो है फुल कर देंगे। ठीक है, इसके बाद रिंगटोन एंड नोटिफिकेशन वैल्यू में इसको भी फुल कर देंगे। ठीक है, यहाँ पे अलार्म टोन है, इसको भी फुल कर देंगे। ये सारी सेटिंग को जो है जो भी है इसको जो है फुल कर देंगे, जो भी अगर यहाँ पे कम होगा तो। ठीक है, ये करने के बाद फ्रेंड्स थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं ये सब ऑन है तो छोड़ देंगे ऐसे जो भी सेटिंग है। इसके बाद बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद जो लास्ट सेटिंग बताने जा रहा हूँ फ्रेंड्स, जो दूसरे नंबर की सेटिंग काफ़ी मज़ेदार होगी। ठीक है, तो इसको जो है करने के लिए सबसे पहले हम जो है गूगल क्रोम को ओपन कर लेंगे। गूगल क्रोम को ओपन कर लेंगे, अपने नेट को ऑन कर देंगे फ़ोन से और गूगल क्रोम जो है जो हर फ़ोन में होता है इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं सर्च करेंगे यहाँ पे और यहाँ पे लिखेंगे फिक्स माई स्पीकर। जैसे हम फिक्स माई स्पीकर यहाँ पे एंटर करते हैं, यहाँ पे आपको दिखने को मिल जाएगा। सिंपली इस पे क्लिक करना है और ये यहाँ पे देख सकते हैं जो पहली वेबसाइट है ना फिक्स माई स्पीकर, देख सकते हैं यहाँ पे सिंपली इस पे क्लिक करना है। ठीक है, जैसे हम क्लिक करते हैं फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। ये फिक्स माई स्पीकर ये करता क्या है फ्रेंड्स, इजेक्ट वाटर फ्रॉम योर फोन्स स्पीकर आफ्टर गेटिंग इन वेट, यानी कि अगर आपके फ़ोन में पानी भी कभी कभी चला जाएगा तो ये पानी को बाहर निकाल देगा। अगर डस्ट मटेरियल जो भी होगा, धूल मिट्टी सब, और आपके स्पीकर में जो भी धूल मिट्टी होगी वो सब बाहर निकल जाएगी सिंपली। तो सिंपली नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं क्लिक और टैप बटन अबव टू एक्टिवेट ब्लोवर। ठीक है, तो सिंपली इसी पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ से एक साउंड प्रोड्यूस होगा, देख सकते हैं यहाँ पे साउंड सुनने को आपको मिल रहा होगा। तो यहाँ से इसको क्या करेंगे, फ़ोन को थोड़ा सा ऐसे ऐसे करेंगे, थोड़ा सा ठीक है शेक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे 1 से 2 मिनट तक इसको ऐसे ही चलने देंगे ब्लोअर के साथ साथ, यानी यहाँ से हवा भी आपको दिखने को मिलेगा, अंदर से फ़ोन से हवा भी निकलेगी, ब्लोअर चलेगी। इसके बाद जो भी जो है डस्ट मटेरियल है यानी कि जो भी धूल मिट्टी है वो बाहर आ जाएगी और आपकी स्पीकर जो है काफ़ी तेज़ हो जाएगा, पहले से बेटर हो जाएगा। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। आज के लिए बस इतना, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।